तो गाइस आज है दूसरा दिन और आज भी लेट है, आज और लेट है, एग्जैक्ट 9 बज रहा है और यहाँ पर लोग तैयार नहीं हुए हैं। ये भाई साहब कोई फायदा नहीं है 8:30 बजे उठाने का। रेडी है भाई। 8:15 सॉरी, इसको 8:15 में उठाए हम। तो गाइस 9 बज रहा, अब कुछ नहीं कह सकते, अब वहाँ जाके ही देखेंगे क्या होता है। और सब आज फॉर्मल्स में, क्योंकि आज हम लोग का प्रेजेंटेशन है। चलो भाई, देखो कौन बोल रहा भाई। चलो भाई तो अभी तक तैयार खुद नहीं है। चलो भाई। वो लोग उठे हैं 8:40 में, रेडी है पूरा फॉर्मल्स के साथ, जिगरा लेवल हाई भाई साहब। और नमन पाटीदार 8:15 में। 8:15 में। हमारे रास्ते में पानी पानी भरी हुई है गाइस, और आज तो कुछ ज़्यादा ही ठंडी लग रही है। छोटी नदियाँ बह रही है आज। सब कुछ तैयार होके रेडी है, बस नमन पाटीदार नहीं आया। और आज तो भाई जो लेट हुआ है ना, अंकुर चौहान जी हम लोग क्या हाल करेंगे पता नहीं। इसी कचड़े में अभिषेक को डाल देंगे, इरफान को डालेंगे इसी कचड़े में। तो फाइनली अब निकल गया है और बज रहा 9:02। लेट तो नहीं हुआ, लेट तो नहीं हुआ देखा जाए तो। अलग से एक कंपटीशन करा रहे तुम्हारे लिए, ठीक है? इसको बंद करो तो फिर बताएंगे कौन सा अबे competition। तुम बाल जानना भूलिए भाई। हाँ, मैं नहीं भूल गया था। चलो कॉलेज पहुंच के मिलते हैं गाइस। अभी रंजन कुछ अब सब बोलने वाला है। दिखाओ गाइस को। टाइम 9 बजे दिखाओ। एग्जैक्टली 9। और हम निकल चुके हैं, कॉलेज बोलता है 9 बजे आना है, हम आ गए हैं 9 बजे। हाँ हाँ, ठंड तो कम हो ही रहा है। आज नहा के आया ना गर्म पानी से, इसलिए। अरे चलो वो भी भाई, वो तो टाई हुई के साथ आता है। ब्लेंडर बन के आता है। विकी ब्लेंडर टोपी भी पहन के आया था कल से। 9:10 हो रहा है, कॉलेज के बाहर है। हम में है हीरो, हमारा प्रेजेंटेशन का लास्ट वाला है। हम में हीरो, ये कैपेसिटी वाह, हम में है हीरो। देखो इतने सारे हीरो सप्लाई चेन तेरा। हाँ बोलेगा क्या तू बोलना है। और ग्रोथ किसका? ये ग्रोथ your final packaging and the distribution. Then talking about the holding area, the holding area was created near to the kitchen. It was a small area with. Are you ready for presentation? Yes bro. Are you ready? Yes. मेरा भी प्रेजेंटेशन है गाइस, कुछ ऐसा है। सर को दिखाओ। सर भी बैठे हुए हैं। स्टारबक्स का चल रहा है गाइस। स्टारबक्स पे चल रहा है प्रेजेंटेशन। के लगे पड़े हैं। How's that possible? Thank you, Tejas. Now I'm talking about the supply chain and logistics. First point is the suppliers management. Hero partners with suppliers for materials and parts. Example tires. ये भाई पढ़ रहे हैं भाई, ये पढ़ रहे हैं। लाइब्रेरी क्लास में पढ़ रहे हैं। पढ़ी है ना, मत पूछो भाई। लौंडे क्लास में पढ़ रहे हैं। चेक आउट करो ब्रो, ड्रेस चेक आउट करो। ओह भाई आज इतना तैयार हो क्या है, स्पेशली नया शर्ट पहन के आया है। अंकुर का प्रेजेंटेशन दिया भी आज पहली बार इतना अच्छा। लौंडे यहाँ पे क्लास में पढ़ रहे हैं, क्लास के बाहर ही पढ़ रहे हैं। जहाँ मिल रहा है फोटो बना रहे हैं साले। जहाँ मिल रहा है वहाँ पे थोड़ी दे रहे हैं। अपना ज्ञान हर जगह बांट रहे हैं और ले रहे हैं। हाँ। मतलब पढ़ना छोड़ रहे नहीं है गाइस, छोड़ते नहीं है गाइस। ये लोग कसम खा के बैठा है कि इस बार टॉप हम करेंगे। नीचे से आई विल बी आउटलायर। और सबसे बड़ा पढ़ने वाला रख ले, बना के रख ले। वो पढ़ने ये ये लोग तो भाई टॉपर्स लोग, हम लोग नीचे से आते हैं, ये लोग ऊपर से। वो फोटो लेना है यार प्रोफेशनल प्रोफाइल के लिए। अरे भाई प्रोफेसर मैनेजर उधर बच्चा नहीं हो यार। यो हनी सिंह, यो प्रोफेसर हनी सिंह।
लग रहा है कि अरमानी मेरे नीचे आ जाएगा। अरमानी मेरे मेरे नीचे आ जाएगा भाई, सब देख ले तो निकाल देगा वो काम से। साले की इंटेंसिव लगी है अरमानी में और चुदी कर रहा है। अरमानी का अब तो ये बोल भी सकता है, इसका तो लीगल हो गया ना, अरमानी मेरे। अरे अरमानी का मेरे नहीं इस पे नहीं। अरे भाई ये पहला है। अभिषेक भाई भी सीरियस होते हुए। स्मार्ट लग रहा है भाई अभी से। माँ कसम, ये माँ कसम, कटिंग दिख रही माँ है कसम। हाँ वो बड़ा हो ही जा रहा है, थोड़ा और रियल बड़ा। नीचे नीचे- नीचे नीचे- नीचे लिए, नीचे लिए। देख ले। छोड़। अरे बाप रे, संजू भाई, अरे तुमको दिखाता भाई तुझे अपना यार एसिड से कॉलेज का भाई, हाँ हाँ मैं ही हूँ साले। जो है तो तू ही है भाई। चले कहाँ जा रहा है? तेरा कराना है ना असाइनमेंट। हाँ। तू तो बैठा है मेरे भरोसे। टॉपर्स लोग भाई, पढ़ते हुए टॉपर्स पढ़ते लोग। हुए सब। ये सब क्या मैं भाई मैं मुंबई में हूँ। तो भाई आ गया अपने जैसे रूम और ये कराएगा अपने पास असाइनमेंट। और भाई असाइनमेंट स्टार्ट है ये रहा। और रूम तो भाई आईफोन में थोड़ा सुंदर दिख रहा है, ऐसे तो आपको गोप्रो में दिखा देते हम। रूम ऐसे सुंदर है, लेकिन एक दिक्कत है, अब इन लोग का टाइम चला गया। खत्म टाइम खत्म भाई। ये लोग भी दर दर भटकेंगे हम। हमारे तरफ दर ये भी भटकेंगे क्योंकि हॉस्टल वाला टाइम खत्म है। अब इन लोग को हॉस्टल से निकाला जाएगा और एक साल ये लोग बाहर काटेंगे। मजा आएगा, बहुत मजा आएगा बहुत। 8:55 में उठते थे, 9 बजे पहुंचते थे, 2 मिनट में। अब पता चलेगा तो आप प्रोवाइड करते हैं, फिर यहाँ से निकलेंगे। ठीक है, पता क्या क्या कहानी हो, क्या हुआ था भाई? बता बता बता। तो हम लोग खेल रहे थे। हाँ तो कल कॉलेज में एम्यून है। हाँ तो तो बच्चे बाहर से बच्चे आए हैं, तो बच्चे सब खेल रहे थे, हमारे से जूनियर ही हैं, 9th 10th 11th 12th के बच्चे हैं। तो वैसे खेल रहे थे, पूल खेल रहे थे। तो एक हमारा ही हॉस्टल का लड़का है, आके नमन को बोलता है कि बच्चे हैं ना, हाँ ये बोलते हैं कि हाँ 9th 10th के बच्चे हैं। तो बोलता है कि आप मतलब तुम इसके इनके लीडर हो। तो ये बोलता है भाई मैं कहाँ से लीडर दिख रहा हूँ? हाँ मैं यहीं क्यों दिखा रहा है जयपुरिया लोगों दिखा रहा है। फिर बोलता है कि तूने कैसे बोलते कि लीडर हूँ, लीडर तो दिखता हूँ क्या? हाँ तो बोलता है कि हाँ भाई लीडर तो मूछे वगैरह कुछ है नहीं। दिखा भाई, कुछ नहीं सही में भाई, ऐसा तो कुछ नहीं है। ऐसा कुछ हुआ ही नहीं भाई। ऐसा ही हुआ है, मन गलत है, ऐसा ही हुआ है। मन गलत कहानियां बनाता है। मुंह पे बोला है साले को। साले बेइज्जती करा रहा है, बट दाढ़ी वाड़ी चिल के आ जाता है साले। बोलता है दाढ़ी नहीं होने से क्या, कोई जानबूझ रखना नहीं चाहता है, वही रखा है। बोलता है ऐसे कि दाढ़ी है ही नहीं। ऐसा बोलता है वो। दाढ़ी है ही नहीं। तो रखने का क्या? चल बे, तू अपना कम्युनिटी से साइड हो जा, अब साइड हो जा साले। मैंने तेरे को बोला था। अबे रोहित का है। रोहित का है ना, अपना लौंडा है। जीतोगे रोहित, जीतोगे। ना भाई, जीतेगा जीतेगा। कॉलेज में बैडमिंटन चल रहा है आजकल। जो जीता उसको कैश प्राइज 8,000 रुपये। और हमारे तेजस जी भी आ रहे हैं। भाई का हाथ टूटा हुआ है। और क्या? हो। तो गाइस रोहित हार गया, रोहित हार गया। बैडमिंटन रोहित हार चुका है। तो गाइस बॉनफायर भी चल रहा है अपने कॉलेज में और हम दिखा रहा है। तेरे को दिखा दे रहे, चल। बॉनफायर भी चल रहा है। अब अच्छा लग रहा है भाई। सुबह सुबह जो ठंड में आते हैं ना, और इसका चेहरा देखते खराब हो जाता है दिन, खराब हो जाता है दिन। नहीं भाई, नहीं, अच्छा आदमी, अच्छा आदमी, अच्छा आदमी, अच्छा आदमी है। जिससे की थाली में खाते हो उसे खेलो। नहीं, अच्छा आदमी है। क्या हुआ ना, छोड़ो। तो गाइस अब जा रहे हैं घर। बहुत सारा बॉनफायर कर लिया अपना, बॉनफायर का भी मजे ले लिए, सब कुछ का मजे ले लिए, पूल भी खेले। और आज का दिन थोड़ा इजी टाइप में गया हम लोग का। नहीं, हाँ भाई आज का जो दिन गया हम लोग का भाई बहुत सॉलिड गया। मज़ा आया आज बहुत समय बाद। प्रेजेंटेशन भी अच्छा गया, CF का प्रोजेक्ट भी कंप्लीट हो गया और कैंप फायर का भी आनंद ले का भी आनंद ले लिए। और अब जा रहे हैं पैदल घर, और एक ऑटो भी निकल गया इसी चक्कर में। तो मिलते हैं गाइस, अब घर पे नहीं मिलते हैं, वीडियो को ये एंड करते हैं। सब्सक्राइब कर देना और मिलते हैं। ये रहा अपना